का स्वागत है आज RSJ ब्लॉग्स में। आप लोग मैं फर्स्ट ब्लॉग है विथ माई पेट्स। आप लोग को आज दिखाते हैं मेरे पेट। ये रॉक्सी, ये मेरी फीमेल रॉक्सी है। रॉक्सी आप लोग जान सकते हैं, देखिए। और ये हमारी नई आई है जर्मन शेफर्ड, ये भी फीमेल ही है, जूली। इसका नेम जूली। नो आ जाइए, एक और अपने थर्ड डॉग से मिलाते हैं आपको। उसका नाम है सिंटी। ये बहुत ही शांत डॉग है, ये भी फीमेल ही है, जिसके 35 डेज क्रॉस हुए हुए हैं और ये बहुत ही अच्छी है। उन दोनों को देख सकते हैं आप लोग, ये बहुत ही शांत रहती है, उसका शांत स्वभाव बहुत अच्छा लगता है, देख रहे हैं। और यहाँ पे रॉक्सी है। रॉक्सी ने बहुत अच्छा देखिए गड्ढा खोदा हुआ है। गड्ढे खोदने का इसका मतलब देखिए, गड्ढे देखिए। रॉक्सी बस कर खाओ। ये मेरे है जूली, ये बहुत अग्रेसिव डॉग है। ये डॉग ही बहुत अग्रेसिव है, ये देख सकते हैं। छू मत ये बहुत ही अच्छी डॉग है, लेकिन अग्रेसिव है। देखिए आप कैसे चिल्लाती है। हम इसके पास जाएंगे तो ये भी देखिए कैसे चीज चिल्लाएगी। रॉक्सी देख सकते हैं, वो चिल्ला रही है चीज़ करके। देखिए इसे कहते हैं रॉक्सी। मैं इसे खिलाऊंगा तो वो देखिए चिल्लाएगी अभी। रॉक्सी देखिए जलन हो रही है इसको। आइए आप मिलते हैं एक्सेंटी से। रॉक्सी ए ये है मेरी सिंटी, सारा शांत। उन दोनों देख सकते हैं, सारे सब कूदते हैं इसके ऊपर। ये लेकिन एकदम शांत है। उसके लिए आए 3 से 4 दिन में, बहुत अग्रेसिव डॉग है वो जूली। बहुत थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। प्लीज़ ये ब्लॉग शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए।